दोस्तों, मालिक खाना खा रहे थे और पास ही खड़ा उनका प्यारा कुत्ता उन्हें बड़े ही मासूमियत से देख रहा था। मालिक को लगा कि कुत्ते को भूख लगी है, इसलिए उन्होंने अपने कटोरे से थोड़ा सा चावल निकालकर उसे दे दिया। लेकिन यह देखकर हैरानी हुई कि कुत्ते ने सिर्फ एक कौर खाया और फिर वहां से चला गया। वह आखिर जा कहां रहा है? जल्द ही वह खुशी खुशी आंगन में पहुंचा और बड़ी ही सफाई से लोहे का गेट खोल दिया। फिर वह बाहर बने एक छोटे तालाब के पास पहुंच गया, जहां कई सुंदर मछलियां तैर रही थीं, जो उसकी दोस्त थीं। कुत्ते ने अपने मुंह में दबाए चावल को तालाब में डाल दिया। असल में उसने चावल खुद खाने के बजाय मछलियों को खिलाने के लिए बचाए थे। कुत्ते का यह प्यारा सा काम वाकई दिल को छू लेने वाला था। दोस्तों, ऐसे प्यारे और समझदार कुत्ते के लिए एक लाइक तो बनता है।